एक छोटा सा तोता था जो बहुत उदास रहता था। उसके पंख टूट गए थे और वह उड़ नहीं पाता था। गांव के दूसरे पक्षी खुले आसमान में उड़ते थे, लेकिन तोता बस पिंजरे के कोने में चुपचाप बैठा रहता था। उसे लगता था कि उसकी जिंदगी अब कभी खुश नहीं होगी। एक दिन गांव का एक बच्चा आया और उसने तोते को प्यार से सहलाया। वह रोज उसे दाने खिलाने लगा और उससे बातें करने लगा। धीरे धीरे तोता मुस्कुराने लगा और उसकी आंखों में चमक लौट आई। समय बीता और तोते के पंख फिर से मजबूत हो गए। जिस दिन उसने पहली बार उड़ान भरी, आसमान में खुशी से चहकने लगा। बच्चा उसे देखकर ताली बजाने लगा। तोते ने समझ लिया, सच्ची खुशी उड़ान से नहीं